स्टार्ट करें। सरकार की इंतहाई अमानियत महसूस करता हूँ कि आज से तकरीबन एक माह कबल हमने यहाँ पे रज़ाखाना की तोसी और मस्जिद की तमीर के लिए एक प्रोजेक्ट का आगाज़ किया था। इस प्रोजेक्ट में हमारा ज़हन यही था कि हम इसके पिलर और बीम बना के इसको इस साल के लिए छोड़ देंगे और अगले साल जो इसका बाकी प्रोग्राम है छत वगैरह उसको पाए तकनीक तक पहुँचाएँगे। लेकिन हकीकी मायनों में अगर कहा जाए तो इस प्रोजेक्ट की तकमील के पहले मरहले में हमें गैबी इमदाद मिली है। मैं समझता हूँ कि आज से 2 माह कबल हमारी बहन डॉक्टर तहमीना हैदर साहिबा ने जब इस प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा था तो उन्होंने गड़गड़ा के नादे अली का विरद किया था और यही विरद मैं समझता हूँ कि हमारी माउनत का बाइस बना है। और ये प्रोजेक्ट इंतहाई कलील मुद्दत में 1 माह के अंदर हमने इसको मुकम्मल किया है। यकीनन इस प्रोजेक्ट की तकमील में जिन बहन भाइयों ने हमारे साथ मिसाली ताउन किया, 1 रुपये से लेकर 50,000, 60,000, 1 लाख रुपये तक जिन्होंने हमारी मदद की, यकीनन वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और दुआ गो हैं हम कि जो आपको सामने नजर आ रहे हैं 14 पिलर 14 मौसमियों के नाम पे हमने बनाए हुए थे और इसकी हदिया में बहुत दिलचस्पी ली हमारे मोमिन ने, न सिर्फ बाग में बल्कि ज़्यादातर बाहर इस्लामाबाद से हमारे बहनों ने भाइयों ने इसमें दिलचस्पी ली और ये तमाम 14 पिलर वक्त के साथ बतौर हदिया हमारे उन करम फरमाओं ने इसकी अदायगी कर दी। यकीनी तौर पे ये हम सब की शिफात का बाइस होंगे। यही हमारे मुक़द्दस हस्तियाँ 14 मौसूमीन अलैहिस्सलाम। इस हवाले से जिन भाइयों ने हमें 1 रुपये से लेके जितनी मदद की है हम उन तमाम बहन भाइयों के तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। तो ये इंशाअल्लाह तकमील का पहला मरहला है। इसमें हमने चूँकि ये ज़हन बनाया हुआ था कि ईद से कबल हमने इसकी छत डालनी है तो इसमें हमने उधार मटेरियल लेके इसको मुकम्मल किया है जिसकी अदायगी बाकी रहती है। तो जिन अहबाब ने अभी तक हमारे साथ उन्होंने ज़हन बनाया है लेकिन अदायगी नहीं कर सके, उनके लिए मेरी दरख्वास्त ये है कि आमदा हफ्ता अशरा के दौरान हमारी जो अदायगी कर दें तो ताकि हम इसको इसके जो बकायाजात हैं हमारे ज़िम्मे हम उनको अदा करके फारिग हो जाएँ इंशाअल्लाह। इसका अगला मरहला भी जारी रहेगा और ज़रूरी इसकी जो अंदरूनी इंटरनल जो भी है सेटिंग होगी तो उस हवाले से वक्तन फ़वक्तन आपको एतमाद में लेता रहूँगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि तमाम करम फरमाओं के लिए, तमाम डोनर्स के लिए ये काबिल इत्मीनान अमर है कि आज हम इस प्रोजेक्ट के पहले मरहले को कामयाबी के साथ पाए तकमील तक पहुँचाने में कामयाब हुए हैं। मैं दुआ गो हूँ तमाम बहन भाइयों के लिए जिन्होंने इसमें माउनत की, दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक उनको ये जो कार खैर में उन्होंने हिस्सा डाला है वो उसको कबूल मंजूर फरमाए। उनके घरों में अगर कोई परेशानी है तो अल्लाह पाक मासूमीन अलैहिस्सलाम के सदक़े में उनकी परेशानियाँ दूर फरमाए, उनके रिज़्क़ में इजाफ़ा हो, उनके बाल बच्चों की सेहत तंदुरुस्ती और वसी रिज़्क़ के लिए हम दुआ गो हैं। अल्लाह पाक उन्हें वसी रिज़्क़ अदा करे और उनको ऐसे कार खैर बजा लाने में यकीनी तौर पे हम दुआ गो हैं कि आइंदा भी वो ऐसे काम बजा लाएँ। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। वमा अलैना इल्लल बलाग।